बनता हुआ ये अच्छी अभी तक खूबसूरत तारीख नहीं है भाई जी बिल्कुल चले ये अजीबा 78 से 84 और ये दर्शक का विद्रोह कर सकते हैं कुछ कहा है और हमारे महेंद्र भाई यहाँ पर 84 रन का पहुंचा है जिनका क्या चौवालीस रनों की जरूरत इसके बाद 3 ओवरों का खेल है 18 बॉलें और 23 ओवर के बाद साहिल को छोड़ दिया है इसे कहते हैं आक्रमणबंदी। अजीब का टोटल स्कोर क्या पहुंचा है सपोर्टा कप से भाई अध्यक्ष महोदय मास्टर साहब ग्राउंड के अंदर से घूमने से कोई भी खिलाड़ी अंदर हो उसको हटा देंगे अजीब का हंसी का मेरी चौकी पर बैठे हैं मुझे इतना निर्णय करता है आप लोगों से अब कहाँ चल रहे हैं 12 रन आपने ऐसे दूर से पीछे और अजीब का टोटल स्कोर क्या पहुंचा है 92 रन सेंचुरी से 8 रन पीछे टोटल का हो हारेगा क्या लोग स्वयं करते और बाउंड्री में बाहर है लेकिन बाउंड्री बनाई गई है जो रोड बनाई गई है जो रस्सी बांधी गई है उसके बाहर रहने आ गया दर्शकों से गुजारिश है हमारे को प्यारे प्यारे दर्शक आए इस मुकाबले को देखने के आपसे गुजारिश है थोड़ा सा साइलेंट बना के रखें जी बिल्कुल बताया जाएगा 13 ओवर की समाप्ति पर और 118 13 ओवर की समाप्ति पर 118 है और 18 बॉलों का जीत के लिए चाहिए 18 बॉलें हैं 36 रन बनाए जीत के लिए 12 के 36 14 बटों 5 जिले से भर के इस समय 12 रन पर आज मुकाबले कर रहे हैं बिल्कुल अगर आज यहाँ पर दूसरी फाइनल में प्रवेश करती है तो अजीब इस समय आ जाए यहाँ पे यादव स्पोर्टिंग क्लब के बीच रास्ते में रोमा बन खड़े हुए हैं बिल्कुल यादव जीत का रोमा बने हैं यहाँ पर अजीब खूबसूरत बल्लेबाजी किया है विकेट की तलाश में हमें बात कर 10 के स्कोर पर अपने सेंचुरी से 8 रन पीछे अगर यहाँ पर सैकड़ा लगाते हैं कि इस ग्राउंड पर ये तीसरे बल्लेबाज होंगे और अनुज उसके बाद हो सकते हैं अजीब चलो खूबसूरत शॉट खेला एक रन मिलेगा स्कोर 17 डाले 33 रन 17 डाले 17 बॉलों पर 33 रनों की जरूरत बॉलें हैं 17 जीत लिए गए 33 मुकाबला दोनों के लिए खुला हुआ है बाकी समाज विकेट विकेटों की भरमार है ओवर बचा है उनके मन में दिमाग में चल रहा होगा कि मैंने शतक लगाया है अगर शतक में बच्ची हुए है फिलहाल ऐसा कुछ नहीं ये अच्छी पारी की जो
क्या खूबसूरत ताजा बल्लेबाजों करने के बाद 5 रन बनाने के बाद मैं चाहे कल अपन फुटवा दे चढ़ गया ग्लव से नहीं फुटवा सके जबरदस्त खिला है के बाद ग्लव तो बदल फुटवा लाल बल्ले जफर आए पास है नाम स्ट्राइकर बल्लेबाज का नाम थोड़ा संकेत से शुरू से शालू है जिनको हम लोग जफर समझ रहे थे जफर लगाया अभी भी 35 रनों की जरूरत बॉले कम है और हिमालय के स्टंपर बॉल घुमाकर खेलने की कोशिश लेकिन ठीक करके जो पहले नहीं आई उन्होंने ताकतवर बल्लेबाजी किया है आज और जहां पर जरूरत पड़ी है वहां पर विकेट निकाल के दिया है यादव स्पोर्टिंग क्लब के लिए बिल्कुल शामिल हुए आज जीतेगी तो उसमें जो अहम रोल रहा है गुलाम निभाग का गेंदबाजी में बल्लेबाजी में प्रताप सिंह का और गेंदबाजी में भी एक कीमती विकेट पूरी तरह से कहा गया है कि अपने सारे अनुभव को सारे एक्सपीरियंस को छोड़ दिया है रुद्र ने इस मुकाबले में लेकिन अजीत का विकेट गिरने के बाद खामोशी दर्शकों में चले सांप की तरह लूट रहा है ये मेरे को तकलीफ ये होगी तकलीफ और बोले जाएंगी तकलीफ बल्लेबाज के लिए और बाहर का इंतजार किया खेला है बाबर पाएंगे यार मात्र जफर को जगह ताजा खुला है मौका जफर तो हवा हवाई शॉट खेलता है सारा में उसी शैली के बल्लेबाज है अब देखने वाली बात है चौदह ओवर का खेल खत्म 121 रन टोटल स्कोर है अब यहाँ से 12 ओवरों पर जीत के लिए 33 रनों की जरूरत खाने हुई 17 रन तकरीबन इस ओवर के बाद 3 रन 17 रन प्रति ओवर चाहिए अरे गुलाब भाई सौरभ आए हैं एक ओवर की गेंदबाजी किया है अपना दूसरा ओवर लेकर आए हैं सौरभ सामने है थोड़ा दूर अगर यहाँ पे बॉल निकलती है का जो क्षमता है अब बहुत और उस समय का टीम झूठ जाती है झूठ जाते हैं फाइनल में टीम प्रवेश कर रही है टीम जीतेगी ये खुशी की बात होती है फाइनल की दर जो होती है सही भाव सबसे कठिन दर होती है यह गेम और खेला है बाकी 1 रन के लिए यहाँ पर 1 रन से कुछ नहीं होने वाला है आपको बनाना होगा ही होगा 10 बॉलें हैं 2 बॉलें हुई हैं अभी तक क्रिकेट भाई बता रहे हैं 32 रन चाहिए 10 बॉलें 32 रन बहुत दूर में गोल नजर आ रही है पहले साइड से गेट लगाई है 1 रन मिल जाएगा 9 बॉलों पर 31 रन की जरूरत है धीरे धीरे अपने गिरफ्त में यादव क्लब थाईपुर वर्सेस रानीगंज बीसीसी और समय छोड़ा गया है बॉल को
ताजा जो फाइनल में पहुंचने की उम्मीद थी बीसीसी को सामने खड़ी थी। वाह बोल्ड बोल्ड मार दिया बंदे ने। जहाँ पर जरूर या शामिल को भेजा गया वहाँ पर राहुल विश्वास होना चाहिए। बिल्कुल राहुल मिश्रा या आदित्य थे अभी तो जा रहे हैं ये कहीं ना कहीं गलती किया है यहाँ पर कैप्टन राहुल मिश्रा ने शामिल को भेजा फिर इसके बाद कसूर को ले दिया। खुद आपको अच्छे नजर आ रहे हो अच्छे साफ कर रहे हो इनको भेजा गया है। ये देखिए शायद आप रोज का ड्यूटी में फेंका है तो बिल्कुल ऐसे होगा थोड़ा सा नजदीक हो जाता है। अब दर्शक अपने घर की तरफ रवाना और समझ चुके हैं इसके बातों में क्या हो रही है। का खाता खुला ओवर की समाप्ति तो बंदो ओवर की समाप्ति में इसको 125 रन का दर्ज हुआ है। मुकाबला खेला जाएगा दर्शकों से निवेदन है नाइट सर्कल में पहुंचकर फाइनल मुकाबला देखिए और फाइनल मैच का फाइनल मुकाबला 3 तारीख सोमवार को अब 5 बॉलों 29 रन ये बिल्कुल आपको 6 छक्का 5 छक्का लगाकर कुछ हो सकता है। हो गया कहाँ गए तुम्हारे यादव क्लब जीत चुकी है यहाँ पर। यादव क्लब बनाम रानीगंज जीत चुकी है यहाँ पे। यादव क्लब फाइनल में पहुँच चुकी है। कमजोरी है आपके पास। पंग चले चला।